नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। तो जो जीके है सभी परीक्षाओं में एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर होता है। चाहे यूपी पीसीएस हो, चाहे एसएससी हो, रेलवे हो, सभी परीक्षाओं में जो है जीके और जीएस से क्वेश्चंस आते हैं, जिसमें हिस्ट्री, जियोग्राफी, इकोनॉमी सारे सेशन होते हैं। आज इस वीडियो में हम जानेंगे कैसे तैयारी की जाए, किस प्रकार से क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। चाहे आप अगर बीएचयू एंट्रेंस एग्ज़ाम की बात करें 2019 या 2020 में जो देने वाले हैं, उनके लिए भी इम्पॉर्टेंट है ये लूसेंट की बुक। देखिए लूसेंट की बुक है, बाइबिल है समझ लीजिए तैयारी की। जीएस के लिए कोई भी हो, संघ लोक सेवा आयोग या राज्य लोक सेवा आयोग, कर्मचारी मतलब एसएससी या रेलवे, सभी के लिए ये जो है मेन बुक है लूसेंट। जैसे आपको हिस्ट्री पढ़ना है, हिस्ट्री को आप 3 सेशन में डिवाइड कर दीजिए: प्राचीन भारत, मध्यकालीन भारत, आधुनिक भारत और विश्व इतिहास। फिर भूगोल, भारत का भूगोल, भारतीय अर्थव्यवस्था। ये जो है टोटल 8 या 9 टॉपिक्स यहाँ पे हैं। इनको इस डिवाइड कर दीजिए किस पार्ट में। फिर आपको पहले जो है लूसेंट पढ़ना है। जैसे लूसेंट में आप टॉपिक उठाइए तो पहले प्राचीन भारत खत्म कर लीजिए। प्राचीन भारत पूरा अच्छे से पढ़ लीजिए लूसेंट से, ठीक है। 2 दिन में आप बहुत अच्छे से पढ़ लेंगे प्राचीन भारत, बहुत आराम से पढ़ लेंगे। फिर अगर आप एसएससी की तैयारी करते हैं तो ये घटना चक्र की बुक आती है, इसे उठाइए। इसमें देखिए क्वेश्चंस जो है बहुत ढेर सारे हैं, इसमें सेशन आप लोग देख लीजिए। इसमें भी तकरीबन 8-9 वैसे ही सेशन यहाँ पे दिए हुए हैं, ठीक। इस प्रकार से सेशन दिए हुए हैं, किस पार्ट से कितना क्वेश्चन आएगा ये देखिए। यहाँ पे कहाँ से कितना क्वेश्चन आया हुआ है, पूरा 11 साल का इन्होंने एनालिसिस करके बताया हुआ है। सामान्य विज्ञान सबसे ज़्यादा, फिर इतिहास, फिर इस तरीके से बताया गया है। तो जैसे अब आपने हिस्ट्री पढ़ लिया, हिस्ट्री लूसेंट से पढ़ने के बाद फिर ये हिस्ट्री पे आप आ जाइए, ये हिस्ट्री है। अब इसके क्वेश्चंस आप लोग देखिए कि पढ़ने के बाद कितना क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है, और पहली बार में आप पेंसिल से जो है इसे टिक करते चले जाएँ, ठीक। 80 जो है 80 पेजों पे है ये पूरा हिस्ट्री जो है 80 पेजों में घटना चक्र में यहाँ पे ख़त्म हुआ है। 80 पेजों पे आप टिक करिए, 2 से 3 घंटे में हो जाएगा बहुत आराम से। साथ ही एक्सप्लेनेशन पढ़ेंगे तो आपको 1 दिन का समय, 1 दिन 2 दिन लग सकता है, ठीक। 80 क्वेश्चन में आपके 714 क्वेश्चन, और कोई भी एसएससी हो चाहे यूपीपीसीएस हो, क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं। ये इस प्रकार से आपका पहली बार में आप पेंसिल से टिक लगाएंगे तो हो जाएगा। उसके बाद जो इसमें क्वेश्चन बच गया, जैसे कुछ क्वेश्चन होंगे जो पढ़ने के बाद ना आ रहे हो या इसमें लूसेंट पे ना दिए, उस क्वेश्चन को आप अलग एक नोट बना के लिख सकते हैं। उसको इसी बुक में पिनअप कर दीजिए, या इस बुक में लूसेंट वाले में पिनअप कर दीजिए, या जो ये घटना चक्र है इसमें पिनअप कर दीजिए। फिर इसके बाद इसको सॉल्व करने के बाद एक बार छोड़ दीजिए, फिर आ जाइए जियोग्राफी पे आप या भारतीय संविधान। तो फिर आप ये अपनी लूसेंट उठाइए और इसमें भारतीय संविधान का सेशन पढ़िए। ये देखिए यहाँ पे भारतीय संविधान दिया है, पूरा भारतीय संविधान 2 से 3 दिन में आप टारगेट बनाइए, 3 दिन 4 दिन में, कितने दिन में आपको कंप्लीट करना है। भारतीय संविधान उठाएंगे, भारतीय संविधान पढ़िए, और ये भारतीय संविधान के जितने भी क्वेश्चन हैं, ये देखिए भारतीय संविधान में है राज्य व्यवस्था में 513 क्वेश्चन हैं। 513 क्वेश्चन को आप लगाइए, देखिए पढ़ने के बाद कितना फ़ायदा होता है, क्वेश्चन आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, ठीक। इस तरीके से भारतीय संविधान भी आपका तैयार हो जाए। अब जैसे ये एसएससी है तो एसएससी वाले नहीं, ठीक, जरूरी नहीं है कि एसएससी वाले ही करें, ये यूपी पीसीएस वाले कर सकते हैं, या किसी इंट्रेंस एग्जाम जैसे बीएचयू एंट्रेंस एग्जाम देना वो भी आप लोग कर सकते हैं। क्वेश्चन जो है तकरीबन सेम ही होते हैं, तो क्वेश्चन बनते हैं सेम ही होते हैं। जैसे ये क्वेश्चन पीसीएस में भी आ सकता है, एसएससी में भी आ सकता है, बीएचयू एंट्रेंस एग्जाम में भी आ सकता है। तो कहीं भी क्वेश्चन एक क्वेश्चन प्रैक्टिस हो जाएगी आप लोगों को। ये नहीं है कि एसएससी में आया तो एसएससी में ही आएगा, हाँ एसएससी में आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं क्योंकि एसएससी में पूछा गया है। इस तरीके से सबसे मेन जो इम्पोर्टेंट बुक है आपकी लूसेंट, इस लूसेंट को आप लोग पढ़िए। 3, 4, 5 बार आप पढ़ने के बाद देखेंगे कि क्वेश्चन याद होने लग रहा है, या लूसेंट मोटी समझ में आती है। तो इस प्रकार से इसको अलग अलग सेशन में, जियोग्राफी देखिए, जैसे हिस्ट्री अलग कर लीजिए, जियोग्राफी अलग कर लीजिए, अर्थव्यवस्था अलग कर लीजिए। ये जो है मुश्किल से आप 2 से 3 घंटे में पढ़ने लगेंगे। पहली बार में टाइम लगेगा, 2-3 दिन 4 दिन 5 दिन लग सकता है,
फिर 1 या 2 रीडिंग आप कर लेंगे, उसके बाद ये इसको हाईलाइट कर दीजिए। फिर जब आप रीडिंग करेंगे तो देखेंगे 3 घंटे में आप एक सेशन पूरा कंप्लीट कर ले रहे हैं। तो ऐसे हफ्ते हफ्ते में इसको रिपीट करेंगे तो आपका देखेंगे जो है जीके काफ़ी अच्छा हो जाएगा। 2 से 3 महीने का समय आपको लगेगा, लेकिन हाँ अच्छा हो जाएगा। एक बुक और हम बात करें तो ये देखिए यूपीपीसीएस जो है, यूपीपीसीएस के लिए अब यूपीपीसीएस वाली ये अनसॉल्व ले लें, सॉल्व पेपर है, यहाँ पे दिया हुआ है भारत एवं विश्व का भूगोल। अब लूसेंट से आप भूगोल पढ़िए, इसके क्वेश्चन सॉल्व करिए। तो यहाँ पे लूसेंट से भी तकरीबन 40 से 50% क्वेश्चन जो है मिल जाते हैं। यूपीपीसीएस की बात करें अब तो हालांकि कम है, पहले 40-50% क्वेश्चन मिल जाते थे, अब 30 से 40% क्वेश्चन आपको लूसेंट से मिल जाएंगे। हिस्ट्री मिल जाएगी, जियोग्राफी के क्वेश्चन मिल जाएंगे, वर्ल्ड जियोग्राफी के क्वेश्चन नहीं मिलेंगे, पॉलिटी के क्वेश्चन राज्यव्यवस्था के भी मिल जाएंगे, ठीक। और कुछ चीज़ें हैं जो आपको अलग से पढ़नी पड़ेंगी यूपीपीसीएस वाले जो हैं उनके लिए। ये सारी चीज़ें हैं। ये क्वेश्चन आप लगाएंगे तो इस तरीके से आप देखिए इतने क्वेश्चंस तो आपको तैयार हो जाएंगे सारे सेशन से। फिर इसमें जो लूसेंट के मिलेंगे वो क्वेश्चन अलग, तो जो क्वेश्चन भूलिए उस पर आप स्टार लगा दीजिए कि ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है या भूला जा सकता है। साथ ही साथ ये जो एक्सप्लेनेशन दिया है ये भी कई क्वेश्चन आपके तैयार करवाएंगे, इसको भी पढ़िए। देखिए एक क्वेश्चन आपको दिखाते हैं, देखिए एसएससी मैट्रिक लेवल पे ये क्वेश्चन आया हुआ है 2002 में, ये घटना चक्र की बुक है। निम्नलिखित में से किस शासक ने बौद्धों के लिए विख्यात विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी? आंसर डी है इसका धर्मपाल। अब देखिए ये यूपीपीसीएस की बुक है, यहाँ पे देखिए 24 नंबर क्वेश्चन, विक्रमशिला विहार के संस्थापक कौन थे? तो इसका भी आंसर डी। ऐसे कई क्वेश्चन हैं जो आपको मिलेंगे, तो ये नहीं कि आप एसएससी कर रहे हैं या आप तो पीसीएस नहीं लगा सकते, या पीसीएस कर रहे हैं तो एसएससी नहीं लगा सकते। तकरीबन अगर घटना चक्र के साथ यूपीपीसीएस आप सॉल्व कर लेते हैं और बेस्ट है, या आप दोनों में से कोई भी पेपर आप दे रहे हैं एसएससी या यूपीपीसीएस। हम प्रीलिम्स की बात कर रहे हैं, प्रीलिम्स में क्वेश्चन तो सेम होते हैं, फिलहाल अब मेंस में तो आंसर राइटिंग आ गया है तो मेंस की बात हम नहीं कर रहे, तो जो लेवल है तकरीबन सेम है। हाँ एसएससी में जो है जियोग्राफी के क्वेश्चन इजी देखे हैं, पीसीएस में थोड़े से कठिन क्वेश्चन आते हैं वर्ल्ड जियोग्राफी के, ये कुछ फैक्ट्स हैं। तो ऐसा नहीं है कि एसएससी का नहीं तो पीसीएस के क्वेश्चन सॉल्व, अगर इन दोनों बुक को आप सॉल्व कर लेते हैं कि यूपी पीसीएस का भी पेपर सॉल्व कर लीजिए, एसएससी का भी सॉल्व कर लीजिए, जो आपके सामने आए पेपर उसको सॉल्व करते जाइए, तो देखेंगे हिस्ट्री के सारे, अब हिस्ट्री में दोनों ये आप बुक लगा लीजिए, देखिए फिर हिस्ट्री आपकी कितनी स्ट्रांग हो जाएगी। तो यही काम जियोग्राफी के साथ करिए। साथ ही साथ जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन हैं या जो ऐप के क्वेश्चन आते हैं उस ऐप्स के क्वेश्चन की जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसे भी लिखिए। इस तरीके से जीएस की अच्छी तैयारी हो सकती है, ठीक है। धन्यवाद। बाकी चीज़ों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और घटना चक्र की जहाँ तक बात है तो हिस्ट्री, एंशिएंट हिस्ट्री, मेडुअल हिस्ट्री के 7 पार्ट में जो है घटना चक्र की वीडियो बनाई जा चुकी है। एक 7 से मतलब 1 से 1.5 घंटे के अंदर पूरी वीडियो जो आपकी 7 भाग खत्म हो जाएगा। 10 से 12 मिनट के वीडियो हैं, 7 मिनट 8 मिनट के भी हैं, तो आप उसे देख लीजिए। 2-3 बार आप वीडियो देखेंगे आपको क्वेश्चन जो है तैयार हो जाएगा, ठीक है। धन्यवाद। चैनल से जुड़ जाइए, सब्सक्राइब करिए।